हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP क्लिनिक एंड न्यूज़ चैनल के अंतर्गत। आज के खास वीडियो में कुछ कमेंट से हम चर्चा करेंगे। बहुत सारे लोग विभिन्न तरह के बीमारी से ग्रसित रहते हैं और हमारे कई ग्रामीण चिकित्सक, शहरी चिकित्सक विभिन्न तरह के बीमारी पर वो खास वीडियो चाहते हैं। उन लोगों का कहना है कि सर आपका वीडियो लाजवाब होता है, लेकिन आपका ये NIOS से संबंधित और लेप्रोसी कुष्ठ रोग से संबंधित वीडियो ज़्यादा आता है जो हमें बोर करता है। दूसरे कई ऐसे सब्जेक्ट हैं, यानी दूसरे कई ऐसे बीमारियां हैं जिन पर वीडियो आप बनाएं तो बेहतर रहेगा। वो लोग मेरे फार्मूला को यूज करता है अपने अपने क्लिनिक पर, तो उनकी अच्छी अनुभव लेते हैं। अब आइए हम देखते हैं थोड़ा कमेंट सेक्शन में क्या आया है। अर्चना चौधरी नमस्कार बोल लो किया है, ठीक है, नमस्कार सर आपसे लेप्रोसी ठीक हुआ है तो मरीज को लाइव लेकर वीडियो बनाए। आप संजीत कुमार जी को कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हम जैसे ही ये मरीज लेप्रोसी का जिनका ठीक हो गया है तो संजोग की बात है तो क्लिनिक में कभी आ जाते हैं लोग, अन्यथा ठीक हो जाने के बाद उन्हें पुनः क्लिनिक में बुलाना थोड़ा सा उसमें देरी हो सकता है। लेकिन आपको बात हम दिमाग में है, जैसे ही हमारे क्लिनिक में लोग आएगा लेप्रोसी के मरीज को हम लाइव करेंगे। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है लेप्रोसी जो कुष्ठ रोग है, कोई अपने को दिखाना नहीं चाहता है कि हम लेप्रोसी के मरीज हैं। इस बात को समझिएगा। कुष्ठ रोग का जो भी बात है, लेप्रोसी की जो बात है, सीक्रेट रखा जाता है। कोई चैनल पर आकर बताना नहीं चाहता है कि हमें कुष्ठ रोग हुआ था, वो जानकारी गोपनीय रखना चाहते हैं। फिर भी बहुत लोगों को हम आपको रिक्वेस्ट पर हम लाने की कोशिश करेंगे। बहुत लोग मिल जाएगा जो कि वो वीडियो अपने बनवा सकते हैं, तो ऐसे मिलेगा तो हम लाइव करेंगे। तत्काल अभी हमें टेलीफोन नंबर उन लोगों को देने में किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं रहता है। स्वयं जाकर देखकर मिल सकते हैं, लेप्रोसी की बीमारी ठीक हो जाता है। तो आज हम देखते हैं, अब आ गया फाइलेरिया पर वीडियो बनाने के लिए। और सबसे आज जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, हम कमेंट सेक्शन में जो कमेंट किया गया है उसका जवाब हम देना ज़्यादा उचित समझ रहे हैं। ये मनीषा भारती जी, आपका चैनल में हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये मनीषा भारती जी का, और एक औरत हैं, ये लेडीज हैं, प्रैक्टिशनर हैं, तो हम इन्हें बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। अपने चैनल में इनका बहुत हम आदर कर रहे हैं। मनीषा भारती जी, ऐसे ही आप कमेंट करते रहिएगा। अब सर नमस्कार, आपका हर वीडियो लाजवाब होता है, मगर अफसोस और बोर भी हो जाती हूँ। ये बोर भी हो जाती है। हमेशा हर बार सुनबहरी कुष्ठ रोग और NIOS के आसपास घूमती रहती है। आप अलग टॉपिक पर भी वीडियो बनाएं। आपके अनुभव को हम क्लिनिक पर यूज करते हैं और सफलता भी मिलती है। हम जो फार्मूला बताते हैं ये क्लिनिक पर प्रयोग करती है हमारे फार्मूला को, और ये काफ़ी कारगर साबित होता है। आपसे विनम्र अनुरोध है कि कफ का फार्मूला पर अपना स्पेशल वीडियो बनाएं। खांसी कफ पर
बहुत पहले वीडियो में जानकारी बहुत ही कम थी। जो हम पहले वीडियो बनाए थे बताती हैं कि उस पर जानकारी कम था। आप लूज मोशन, हाइड्रोसिल, लिपोमा, पाइल्स, मेनोरिया, डिस्मेनोरिया, एमनोरिया, क्रैम्प, कोलिक, हेडेक आदि पर जानकारी के साथ साथ अपने वर्षों के जो अनुभव है अनुभव को शेयर करें, ताकि लोगों को लाभ और आपको दुआ मिले। हम सब आपकी तरक्की की शुभकामना करते हैं। इनका कमेंट है, थैंक्स सर, आपके न्यू वीडियो का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूंगी। इन्होंने धन्यवाद दिया है न्यू वीडियो का। और भारत में स्त्रियों का बहुत मान सम्मान है और हमारा चैनल आप सीरियसली देखती हैं, तो इसके लिए तो हम आपको मनीषा भारती जी बहुत बहुत आपको धन्यवाद देते हैं। और आज आपका वीडियो खांसी पर ही रहेगा, आप देखिए, लाभ उठाइए। तो आते हैं हम अपने विषय पर। थोड़ा सा लेप्रोसी के जो मरीज हैं थोड़ा संयम बरतेंगे और आज वो खांसी पर भी थोड़ा सा देखेंगे। आप देखिए ओसीमम, ये आपको तुलसी से बना हुआ है। ओसीमम क्यू, ये ओसीमम क्यू हर घर में तुलसी का पेड़ पौधा आपको लगाया जाता है। और ये कोरोना काल में तो काढ़ा पी पी कर बहुत सारे मरीज आपको इसी जड़ी बूटी तुलसी ओसीमम जिसे आप कहते हैं, इसे ठीक हो गए लोग। और काढ़ा पीने के लिए भी आयुष मंत्रालय द्वारा आपको सलाह दिया गया था। और इस सैकड़ों हजारों बरस से इस परंपरा का पालन लोग करते हैं, खास करके ग्रामीण लोग। और जो बहुत क्वालिफाइड पढ़े पढ़े लिखे लोग रहते हैं वो तो समझते हैं कि बेकार है ये जड़ी बूटी, सुई ले लो, टेबलेट ले लो। लेकिन जब डॉक्टर के पास जाते हैं और तमाम तरह के सुई इंजेक्शन लेने के बाद भी बीमारी ठीक नहीं होता है, तो आयुर्वेद की ओर लोग लौटता है, होम्योपैथी की ओर लौटता है। कहावत है, चिड़िया कितनों आकाश में उड़ेगी, उसे धरती पर तो आना ही पड़ेगा। ये बेसिक भारत का मूल चीज़ है, उसको अपनाना ही पड़ेगा लेट सवेर। क्योंकि जिस कल्चर में हम लोग पले बढ़े रहते हैं उसी कल्चर का दवा आपको सेट करता है। हिंदुस्तान में हमारा जन्म हुआ है तो हिंदुस्तान की जो दवा है वो भी बहुत कारगर रहता है। ओसीमम क्यू, ओसीमम आपका सैंक्टम बहुत ही बेहतरीन दवा है। खास करके घर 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 करे, छाती में घरघराहट हो, एंटीम टार्ट आप लोग देते हैं, एंटीम टार्ट से काम नहीं चलेगा। सीधे आप ओसीमम का प्रयोग कीजिए और इसका फ़ायदा उठाइए। इसके बाद में अडुसा, जिसे जस्टिसिया क्यू बना है होम्योपैथिक में, ये इस पर लिखा है कि जब तक अडुसा धरती पर हो, विद्यमान हो और आपका क्षय रोग लेप्रोसी ठीक नहीं हो तो आश्चर्य की बात है। आप समझ सकते हैं कि अडुसा जस्टिसिया के कितने महान प्रशंसा किया गया है। सेनेगा जो दवा है खांसी के लिए, खांसी को तो ठीक नहीं कर पाता है कंप्लीट, किसी किसी का कर भी देता है, लेकिन कफ उन्हें ज़्यादा हुआ है तो उनको कफ निकालने में काफ़ी मदद करता है। और ब्लाटा ओरिएंटा भी खांसी के लिए बेहतरीन दवा है और साथ में ब्लड प्रेशर का भी ये बहुत अच्छा कंट्रोल करता है। यदि दमा के साथ में ब्लड प्रेशर है तो इस महान दवा का आपको लाभ उठानी चाहिए। हमने इसे ब्लड प्रेशर को काफ़ी कंट्रोल किया और इसमें इस तरह से यूपिटोरियम पर्फ आपको खांसी में ज़्यादा काम करता है, अर्निका मोन्ट काम करता है, पल्सेटिला 30 आपको दिन में 4-5-6 बार आधे घंटे पर दे सकते हैं। यदि बहुत ज़्यादा कफ बन रहा है तो पल्सेटिला और फास्फोरस के बारे में आपको सोचनी चाहिए। और कफ ऐसे खींचेगा, कोई खींचता है, खींच के कफ जिसको आता है नाक से खींच के मुंह में लाता है, ऐसे नहीं रहेगा कफ। उन लोगों के लिए
ये बहुत अच्छा काम करता है, पल्सेटिला फास्फोरस, और कफ के बढ़ने का ये क्रम भी रुकता है। और उसमें बैसिलिनम ट्यूबरकुलियम तो क्या कहना, बैसिलिनम को आपको प्रयोग करनी चाहिए लगातार कुछ दिनों तक कम पावर में। ट्यूबरकुलियम बीच बीच में आपको लेनी चाहिए। ड्रोसेरा भी एक बहुत ही महान दवा है, और निकामोंट भी एक महान दवा है खांसी के लिए। यूपोटोरियम पर वेट्रम एल्बम, जेलसेमियम, एकोनाइट, ब्रायोनिया, ये तमाम तरह की जो दवा है एक वीडियो में बताना संभव नहीं है, लेकिन फिर भी हम जिसे कहते हैं कि यदि आपको खांसी हो गया है तो घर घर की आवाज़ आ रहा है तो ओसिमम क्यू से आप काम चला सकते हैं। ये बिना साइड इफ़ेक्ट का आपके खांसी को दूर करता है। खांसी ऐसा चीज़ है कि बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, लंबा वीडियो खींचेगा फिर आपको बोर होना पड़ेगा। तो ये आपको ये जो वीडियो में अब हम इसे आपको वीडियो हम बनाते रहेंगे, तो आप इस पर कमेंट आप करते रहिए। कमेंट से हमें सुझाव और सलाह मिलता रहता है। तो इसमें हम देखें मनीषा भारती जी और एमडी नौशाद आलम जी का कमेंट आया है। तो कमेंट सेक्शन से हम आज उठाए हुए हैं, और खांसी का एक से बढ़कर एक फार्मूला है MDR, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस, यानी आपको खांसी बहुत ज़्यादा हो जाए उसके बाद भी ठीक नहीं हो तो MDR जो है, यानी कि टीबी के दवा आप ले चुके हैं उसके बाद खांसी टस से मस नहीं होता और टीबी का दवा काम भी नहीं करता है, उस कंडीशन में आपके लिए क्या दवा बेहतर होगा। तो आज के भी खास वीडियो में इतना ही। मैं समझता हूँ कि आपको ये वीडियो मेरा काफ़ी पसंद आया होगा। अब मनीषा भारती जी आप कमेंट करते रहिए, और एक लेडीज होकर आप चिकित्सा करती हैं, हमारे चैनल से जुड़ी हुई हैं, उसमें भी आपको काफ़ी लाभ मिलता है। हमारे डॉक्टर को फार्मूला, डॉक्टर सभी ग्रामीण शहरी सभी डॉक्टर लोग हमारे फार्मूला को लोग प्रयोग करते हैं। और लेप्रोसी पर तो आते रहेगा, साथ में मिला जुला कर सब पर वीडियो आएगा। मैं आशा करता हूँ कि आपको लाभ मिलेगा। जय हिंद, जय भारत।